क्या आपने कभी सोचा है ये लेड बल्ब आखिर कैसे बनता है? सबसे पहले एक छोटी सी पीसीबी बोर्ड पर लेड चिप्स और इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स लगाए जाते हैं। रोबोट्स इन पार्ट्स को परफेक्टली सोल्डर करते हैं। अब आता है बल्ब का बॉडी पार्ट, जिसे प्लास्टिक और एल्यूमिनियम के मिक्स से बनाया जाता है ताकि बल्ब स्ट्रॉन्ग रहे और हीट भी सही से निकले। फिर पीसीबी को बल्ब बॉडी के अंदर फिट किया जाता है और ऊपर से एक वाइट डिफ्यूजर लगाया जाता है जिससे लाइट सॉफ्ट और ब्राइट दिखे। इसके बाद हर बल्ब का टेस्टिंग होता है, ब्राइटनेस, वोल्टेज और सेफ्टी चेक किया जाता है ताकि कोई भी गलती न रहे। आखिर में ब्रांडिंग, पैकेजिंग और आपका फेवरेट लेड बल्ब तैयार। आपको आपकी माँ कसम है। चैनल सब्सक्राइब करो और लाइक करो। ऐसी ही सैटिस्फाइंग फैक्ट्री वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।